स्टूडेंट, गुड मॉर्निंग. टुडे आई एम गोइंग टू टीच यू रिसीट एंड इनकम एंड पेमेंट एंड एक्सपेंडिचर. व्हाट इज़ द इनकम एंड व्हाट इज़ द एक्सपेंडिचर एंड व्हाट इज़ द रिसीट एंड पेमेंट. ओके, अ रिसीट मे बी एन आइटम ऑफ इनकम, बट इनकम नीड नॉट नेसेसरीली बी रिसीट. A receipt, it's different from income, hence there is a need to know the exact difference between the same. A receipt means actual cash received during a particular period irrespective of the fact whether such a receipt is related to the past, present or future period, or whether it is it is of capital or revenue nature. Hence, cash received for any period and of nature is created as a receipt, but income is the money earned whether actually received or not. If the income is earned in the past but received in the current period, it will be treated as the income of the past but not for the current period. And a payment may be an item of expenditure, but expenditure need not necessarily be a payment. A payment is different from expenditure, hence there is a need to know the exact difference between the two. A payment means actual cash payment during a particular period, irrespective of the fact whether such a payment is related to the past, present or future period, or whether it is of capital or revenue nature. Hence, cash paid for any period and nature is treated as a payment, but expenditure is the money incurred whether actually paid or not. If the expenditure is incurred in the past but paid in the current period, it will be treated as expenditure of the past but not for the current period. Okay. नो, आप स्क्रीन पे देख रहे हो कि जो फॉर्मेट है जो मैंने आपको बताया, मतलब दिया है, वो फॉर्मेट रिसीट एंड पेमेंट अकाउंट का है. मतलब रिसीट साइड को क्या क्या आ सकता है और पेमेंट साइड को क्या क्या हो सकता है वो, और इसके ऊपर ही हमें क्या करना है, एक्चुअल प्रॉब्लम सॉल्व करना है. ठीक है, तो रिसीट एंड पेमेंट साइड आप देख सकते हो. जर्नल फॉर्मेट ऑफ अ रिसीट एंड पेमेंट अकाउंट इज गिवन एज फॉलोज. In the books of receipt and payment account for the year ended, receipt side to balance brought down cash or bank hota hai, then to subscription for previous year, for current year and for next year, then entrance fees, donation for buildings, जनरल डोनेशन, लाइफ मेंबरशिप फीस, ग्रांट फ्रॉम गवर्नमेंट, कंट्रीब्यूशन फॉर एनुअल डिनर, डिविडेंड, इंटरेस्ट, रेंट, रिसीट ऑन एनुअल स्पा, एनुअल स्पोर्ट्स, सेल ऑफ ओल्ड स्पोर्ट्स मटेरियल्स एंड सेल ऑफ ओल्ड मैगजीन्स, सन्ड्री रिसीट्स, बैलेंस कैरी डाउन एक्सेट्रा. और पेमेंट साइड को होता है टू बैलेंस कैरिड, बैलेंस ब्रॉड डाउन जो बैंक ओवर ड्राफ्ट का होता है, देन एनुअल स्पोर्ट्स एक्सपेंसेस, सैलरी एंड वेजेस, रेंट रेट्स एंड टैक्सेस, इंश्योरेंस, फर्नीचर, स्पोर्ट्स इक्विपमेंट, देन बुक्स एंड देन ऑडिट फीस, प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी, बैंक चार्जेस, पोस्टेज एंड टेलीग्राम, वाटर एंड इलेक्ट्रिकसिटी, कन्वेंस एंड ट्रैवलिंग, रिपेयर्स एंड मेंटेनेंस, सन्ड्री एक्सपेंसेस, एनुअल डिनर एक्सपेंसेस, इन्वेस्टमेंट, बैलेंस कैरिड डाउन. ओके, इतना ही होता है रिसीट एंड पेमेंट साइड को. अब उसके लिमिटेशंस क्या होते हैं रिसीट एंड पेमेंट साइड के,
जो लिमिटेशंस होते हैं वो क्या होते हैं, मेंबर्स डू नॉट नो वेदर द इंस्टीट्यूशंस एक्टिविटीज़ फॉर द ईयर रिजल्ट इन प्रॉफिट और लॉस फॉर द ईयर एंड द रिकॉर्ड शोज नो एसेट्स ऑफ द इंस्टीट्यूशंस अदर दैन कैश एंड बैंक बैलेंस एंड एसेट्स प्रोक्यूर्ड ड्यूरिंग द ईयर. There is also no record of liabilities, so members cannot know whether the institution is in debt or not. ऐसे limitations भी बहुत है non-profit concern में. okay, then इसके बाद हमें जो देखना है वो है income and expenditure का format. इनकम एंड एक्सपेंडिचर मीन्स हमने रिसीट एंड पेमेंट देखा था. अब इनकम एंड एक्सपेंडिचर हम देखेंगे. इनकम मीन्स एज इट हैज़ बीन स्टेटेड अबाउट दिस अकाउंट इज प्रिपेयर फॉर कंपेयरिंग करंट इनकम विथ करंट एक्सपेंडिचर. इट इज़ प्रिपेयर मोर और less in the same manner in which the profit and loss account is prepared. In other words, it is a revenue account prepared by non-trading concern and includes all income earned during a given period. An income and expenditure account is part of final account like profit and loss account, which shows the classified summary of revenue incomes, revenue expenses and losses for current accounting period along with surplus or deficit which is transferred to the capital fund. Okay, then surplus or deficit means what? So surplus and deficit means a non-profit making organization does not make profit if there is money in must represent a surplus contribution by members over and above that it was really necessary for them to contribute in view of activities they enjoyed. The excess of income over expenditure for a particular year is known as a surplus for the year, and the excess of expenditure or income for the particular year is known as deficit of the year. Okay, अब जो format है वो देखो आप. इनकम एंड एक्सपेंडिचर का फॉर्मेट है, लेकिन जब हम बनाते हैं तो फर्स्ट एक्सपेंडिचर एंड देन इनकम होता है. ओके, तो यहाँ पे देखो सैलरी एंड वेजेस पेड. एक सेकेंड, मैं आपको रीड करके बताती हूँ जो भी फॉर्मेट है. सैलरी एंड वेजेस पेड एड आउटस्टैंडिंग एट द एंड एंड लेस प्रिपेड एट द एंड. ओके, देन रेंट रेट टैक्सेस है, इंश्योरेंस प्रीमियम है, डेप्रिसिएशन ऑन फर्नीचर है, स्पोर्ट्स इक्विपमेंट के ऊपर डेप्रिसिएशन है, बुक एंड पीरियडिकल्स है, ऑडिट फी, प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी, बैंक चार्जेस, पोस्टेज एंड टेलीग्राम, इलेक्ट्रिसिटी, कन्वेंस एंड ट्रैवलिंग, सन्ड्री डेट एक्सपेंसेस. ओके, मतलब जो हम रिसीट एंड पेमेंट बनाते हैं, जो पेमेंट साइड के पॉइंट है वो हम इनकम एंड एक्सपेंडिचर बनाते टाइम यूज करते हैं. मतलब जो पेमेंट साइड होती है वो हम एक्सपेंडिचर साइड को लेते हैं, और जो रिसीट होती है वो इनकम को लेते हैं. ठीक है, रिसीट मतलब भी इनकम ही होता है. इनकम साइड बाय सब्सक्रिप्शन रिसीव्ड, एड आउटस्टैंडिंग एट द एंड, देन बाय एंट्रेंस फीस, जनरल डोनेशन, लाइफ मेंबरशिप फीस,
profit from annual dinner contribution receipt by profit on annual sports profit on sale for of provision, then rent of club hall, dividend and interest, sundry receipts and deficit carried. Okay, ये हो गया format. अब इसमें difference क्या है, देखो first of all it is real account. जो receipt and payment होता है वो real account है और income and expenditure है वो है nominal account. Okay, then receipt and payment account, it is basically summarized cash book and income and expenditure like a profit and loss account. Okay, the main object of receipt and payment account का जो है वो है, it is prepared to present a summary of cash transactions during an accounting period and it is prepared, means income and expenditure is prepared to ascertain the net results of all the income and expenditure transactions during an accounting period. Okay, उसके बाद देन हम नेक्स्ट पॉइंट जो देखेंगे वो है ओपनिंग बैलेंस जो होता है, कैश और बैंक बैलेंस. देन इनकम एंड एक्सपेंडिचर को नो ओपनिंग बैलेंस होता है. इनकम ऑफ डेबिट आइटम ऑफ डेबिट साइड विद ऑल द सम्स रिसीव्ड and in income and expenditure debited with the expenses and losses. Okay, उसके बाद closing balance में भी difference है. nature of items recorded और revenue versus capital, ये भी. okay, इसके बाद इनकम एंड एक्सपेंडिचर जो है और प्रॉफिट एंड लॉस जो है उसमें बेसिक डिस्टिंग्विश क्या है, मतलब डिफरेंस क्या है. तो इनकम एंड एक्सपेंडिचर का ऑब्जेक्ट जो है वो है अकाउंट इज टू असर्ट एन एक्सेस ऑफ इनकम ओवर द एक्सपेंडिचर और एक्सेस ऑफ एक्सपेंडिचर ओवर इनकम. देन प्रॉफिट एंड लॉस में तो वो है द मेन ऑब्जेक्ट ऑफ प्रॉफिट एंड लॉस काउंट इज टू असर्टेन नेट प्रॉफिट और नेट लॉस. ओके, एंड देन रिलेटेड टू विच ऑर्गेनाइजेशन, मतलब इन इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट इज प्रिपेयर्ड बाय नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन एंड इन प्रॉफिट एंड लॉस this account is prepared by trading organization. Income and expenditure account is prepared on the basis of receipt and payment account and other information. And profit and loss account is prepared on the basis of trial balance. एंड द लास्ट वन इज सरप्लस और डेफिसिट इज आइदर ट्रांसफर टू कैपिटल फंड अकाउंट और इट इज एक्यूमुलेटेड अंडर द सेपरेट अकाउंटिंग हेड. एंड दिस अकाउंट मीन्स प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट इज क्रिएटेड विथ ग्रॉस प्रॉफिट एंड डेबिटेड विथ ग्रॉस लॉस शोन बाय ट्रेडिंग अकाउंट. ओके, ये हो गए यहाँ तक की जो बेसिक थ्योरी है वो. इसके बाद हमें क्या देखना है, जो बैलेंस शीट है या फिर मतलब हमें पता है बैलेंस शीट हम कैसे बनाते हैं, तो आप सिर्फ रीड कर सकते हो. इसके बाद हम प्रॉब्लम स्टार्ट करेंगे. अब इसमें जो फॉर्मेट दिया है उस फॉर्मेट में ही हमें एग्जांपल देखने हैं. पहले हम एग्जांपल देखते हैं फिर सॉल्व करेंगे. फ्रॉम द फॉलोइंग इन इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट फॉर द ईयर एंडेड
31st December 2019 of Turf Club Tata Nagar prepared receipt and payment account for the year ended 31st December 2019. Income and expenditure account है, मतलब पहले हम expenditure लिखते हैं बाद में income और बोलते हैं income and expenditure. ओके, तो एक्सपेंडिचर साइड को देखो, सैलरी है 4750, इंश्योरेंस है 500, ऑडिट फीस है 250, सेक्रेटरी रेमुनरेशन या फिर होनोरेरियम 1000, प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी 450, एनुअल डिनर एक्सपेंसेस 1500, बैंक चार्जेस 150, डेप्रिसिएशन ऑन स्पोर्ट्स इक्विपमेंट 300 एंड सरप्लस कैरीड डाउन 600. ओके, देन इनकम साइड सब्सक्रिप्शन 7500, एंट्रेंस फीस 250, कॉन्ट्रीब्यूशन फॉर एनुअल डिनर 1000 एंड प्रॉफिट ऑफ एनुअल स्पोर्ट्स मीटिंग 750. ओके, तो ये हो गया हमारा फॉर्मेट, आप लोग देख रहे हो स्क्रीन पे. ओके, अब एडजस्टमेंट बताती हूँ. सब्सक्रिप्शन आउटस्टैंडिंग ऑन 31st December 2018 ₹600, रिसीव्ड इन एडवांस ऑन 31st December 2018, देन 450 रिसीव्ड इन एडवांस ऑन 31st December 2019 एंड 270 एंड आउटस्टैंडिंग ऑन 31st December 2019 ₹750. सेकेंड एडजस्टमेंट इज सैलरी आउटस्टैंडिंग एट द एंड ऑफ द ईयर 2019 ₹450 एंड एट द बिगिनिंग ऑफ द ईयर 2019 ₹400. थर्ड वन इज इंश्योरेंस प्रीपेड अमाउंटेड टू ₹60. नेक्स्ट एडजस्टमेंट इज ऑडिट फीज फॉर द ईयर 2019 आर एट अनपेड एंड ड्यूरिंग द ईयर 2019. Audit fees for the year 2018 were paid 200. The club sports equipment on 1st January 2019 was valued at ₹2600 at the end of the year 2019 after depreciation. Sports equipment amounted to ₹2700. And the last one is on 31st December 2019, cash in hand amounted to ₹1600. ये हो गया एडजस्टमेंट और हमारा प्रॉब्लम. इसके बाद हमें क्या बनाना है, रिसीट एंड पेमेंट अकाउंट बनाना है. जो रिसीट एंड पेमेंट अकाउंट हम बनाते हैं उससे रिलेटेड जो भी एडजस्टमेंट होगी, हम जैसे जैसे प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे वैसे वैसे आप लोगों को समझ में आ जाएगा. मेन एडजस्टमेंट होती है सब्सक्रिप्शन की, मतलब नॉन प्रॉफिट कंसर्न है, मतलब सब्सक्रिप्शन इज मैंडेटरी. तो अब वो सब्सक्रिप्शन जो है उसका एट द एंड प्रीवियस ईयर नेक्स्ट ईयर इस टाइप के क्या हैं एडजस्टमेंट है वो हम सब प्रॉब्लम सॉल्व करते करते वो हमें समझ में आ जाएगा. अब यहाँ पे जो सब्सक्रिप्शन है वो देखो, आउटस्टैंडिंग बोला है लास्ट ईयर का, देन रिसीव्ड इन एडवांस है 2018 में 19 का, देन एक्चुअल 19 में जो है वो बताया है. तो इस टाइप के सब्सक्रिप्शन के इफ़ेक्ट होते हैं 3-4, वो हमें अच्छे से लर्न करने हैं. उसके बाद बाकी फाइनल अकाउंट के जो होते हैं जो फॉर्मेट है वैसे ही होता है. आउटस्टैंडिंग ऐड होता है, प्रीपेड लेस होता है, देन एक्सपेंसेस जो है वो देख के एक्सपेंसेस पेमेंट साइड को लिखने और जो इनकम है वो रिसीट साइड को लिखना है. ये सारी के सारी क्या बोलते हैं जो फॉर्मेट है या फिर जो स्टेप्स है वो फॉलो करके हम प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं, क्योंकि हर स्टेप को आपको मार के, मतलब अगर आपका लास्ट फाइनल अकाउंट का अगर प्रॉफिट निकालना गलत हो गया या फिर कोई भी प्रॉब्लम होगा लास्ट मिनट में, तो आपके पूरे के पूरे मार्क नहीं जाते क्योंकि आपने ऑलरेडी प्रॉब्लम
सॉल्व किया इसलिए. ओके चलो थैंक यू. नेक्स्ट लेक्चर को क्या करते हैं, प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं.